लेटेस्ट खबरें पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, दबाइए इस घंटी के बटन को, पाएं लेटेस्ट खबरें सबसे पहले। 5 दिन से हो रही बारिश से मुंबई हुई जलमग्न, रेलवे ट्रैक भी डूबे। हर साल बारिश होने से पहले बीएमसी चाहे कितने दावे कर ले, लेकिन बारिश होने के बाद उनके सभी दावों की पोल खुल जाती है। हर साल की तरह इस साल भी मुंबई में मानसून की बारिश पिछले 5 दिनों से हो रही है और मुंबई के हर कोने में पानी ही पानी है। रेलवे के कई ट्रैक समुद्र बन चुके हैं, तो ईस्टर्न एक्सप्रेसवे पर गाड़ियों का लंबा जाम लगा हुआ है। कई इलाकों में पिछले 2 दिनों से बिजली गुल है, तो लोग अपने रोजमर्रा के काम भी नहीं कर पा रहे हैं। वहीं देश की आर्थिक राजधानी मुंबई भारी बारिश से पानी पानी हो गई है। बारिश से आम जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। चारों ओर पानी ही पानी नजर आ रही है। हालत यह है कि दादर ईस्ट में स्थित बीजेपी ऑफिस में पहुंचने के लिए बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता संबित पात्रा को घुटने पर पानी में चलकर ऑफिस पहुंचना पड़ा। उनके साथ महाराष्ट्र राज्य के प्रवक्ता केशव उपाध्याय जी थे। पात्रा अपना जूता हाथ में लेकर चल रहे थे। गौरतलब है कि जापान में भारी बारिश का कहर जारी है। इस प्राकृतिक आपदा से मरने वालों की संख्या अब तक 156 हो गई है। सरकारी प्रवक्ता के अनुसार इस भीषण आपदा से बचाव एवं राहत कार्य जारी है। बड़ी संख्या में लोग लापता है और करीब 20 लाख लोग इससे प्रभावित हैं। इस बीच बारिश में थोड़ी कमी आई है। इस दौरान प्रधानमंत्री शिंजो आबे ने अपनी 4 देशों की यात्रा रद्द कर दी है। वह इस हफ्ते बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का दौरा कर सकते हैं। दोस्तों, इस पोस्ट पर आपकी राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं और इस पोस्ट को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और ऐसे ही